अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गाड़ी है सुजुकी मैरान यूरो। सुजुकी मैरान यूरो में आइडल आरपीएम का बहुत ज़्यादा मसला आया है। खड़ी गाड़ी हिचकियाँ लेती रहती है, यानी कि आरपीएम अप डाउन होता रहता है गाड़ी का। तो दोस्तों, इस सूरत हाल में अगर आप किसी मैकेनिक के पास जाते हैं या मेरे पास आते हैं तो वक्ती गाड़ी यानी कि प्लग थ्रॉटल क्लीन करने के बाद वक्ती गाड़ी ठीक हो जाती है, और जैसे ही 150 किलोमीटर आप गाड़ी पर करते हैं तो फिर से गाड़ी अपनी उसी हरकतों पे आ जाती है, आरपीएम अप डाउन करने लग जाती है। मैं कोशिश करूँगा कि आपको फ्यूल माइलेज और आइडल आरपीएम के बारे में पूरी गाइडलाइन दूँ जितना मुझे इल्म है। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये जो पंच है, पंच के नीचे से जो वायर हैं इनको जंग कार्बन आ जाती है, जिसकी वजह से सिग्नल कंप्यूटर से सेंसर तक और सेंसर से कंप्यूटर तक इंटरमिटेंट यानी कि कभी पूरा और कभी कम पहुंचता रहता है, जिसकी वजह से गाड़ी की फ्यूल माइलेज, गाड़ी में वाइब्रेशन ज़्यादा और गाड़ी का आरपीएम अप डाउन होता रहता है। इसके अलावा भी दोस्तों गाड़ी में कोई और मसले मसाइल होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो मेरे पास गाड़ियां आती हैं उनमें ज़्यादातर वायरिंग का इशू होता है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें। इंशाल्लाह मैं गाड़ी की फ्यूल माइलेज, स्कैनर पर रीडिंग और आइडल आरपीएम जो गाड़ी का स्टेबल नहीं रहता, इसके बारे में कोशिश करूंगा कि आपको मुकम्मल तफसील के साथ बता सकूं और आपका मसला हल हो जाए। ठीक है दोस्तों, इस गाड़ी की जो फ्यूल माइलेज है सुजुकी मैरान की, ये 18 से 22 किलोमीटर विद एसी कर लेती है, और इससे ज़्यादा भी कर लेती है अगर इंजन की सूरत हाल ठीक हो या इंजन की कंडीशन ठीक हो। ठीक है दोस्तों, आपको वायरिंग नज़र आ रही है। इस वायरिंग ठीक है दोस्तों, ये वायरिंग मैंने अच्छे तरीके से इसको रेगमार के ज़रिए से साफ़ किया, और साफ़ करने के बाद एक और वायर लेकर ऊपर से उसे दोनों तरफ से मैंने लपेट दिया है। इसको अब मैं काफ़ी काबिये की मदद से सोल्ड कर दूंगा, और सोल्ड करने के बाद मैं ये गाड़ी में फ़िट करूंगा। फ़िट करने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करता हूं, और स्टार्ट करके फिर आपको इंशाल्लाह स्कैनर लगाऊंगा और इसकी जो फ्यूल माइलेज की रीडिंग यानी कि 20 से 22 किलोमीटर विद एसी की रीडिंग के बारे में भी बताऊंगा कि इस रीडिंग पर कितनी एवरेज होनी चाहिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं वायरिंग फिट हो चुकी है और गाड़ी को स्टार्ट किए हुए आधा पौना घंटा हो चुका है। अभी तक आइडल आरपीएम का मसला नहीं आया, गाड़ी में वाइब्रेशन भी बहुत ज़्यादा कम है। अगर वायरिंग के बाद भी आपका आइडल आरपीएम का मसला आता है तो आप इसमें ये पीसी वॉल को चेक कर सकते हैं, ये फॉल्टी हो सकता है। ठीक है, इसके अलावा आइडल एयर वॉल को चेक कर सकते हैं, ये भी फॉल्टी हो सकता है, लेकिन बहुत कम होता है कि कोई सेंसर ख़राब हो, सिर्फ वायरिंग का इशू होता है। दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये काम मुकम्मल होने के बाद गाड़ी 1-2 दिन के बाद आइडल आरपीएम का मसला दोबारा करेगी या नहीं करेगी। और इसके अलावा मैं आपको रीडिंग भी बताऊंगा जिस पर गाड़ी 20 से 22 किलोमीटर एवरेज देती है, और ये इस रीडिंग पर मैं सेटिंग करता हूँ और मुझे कन्फर्म गाड़ियाँ 20 से 22 एसी के साथ देती हैं एवरेज। दोस्तों, इंजेक्टर पल्स आप देख सकते हैं, ये 270 से 280 के दरमियान वेरी कर रही है। ये बिल्कुल ज़बरदस्त है, प्रॉपर है। इंटरकेयर टेम्परेचर 43 डिग्री है, जो कि ठीक है, बिल्कुल सही है। ठीक है, ऑटो सेंसर आप चेक कर सकते हैं कि 10 से लेकर 90 के दरमियान वेरी कर रहा है, तो ये भी बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा है। शॉर्ट टर्म फ्यूल टर्म 2% है प्लस माइनस, ये भी अच्छी रीडिंग है, और यही रीडिंग मैं रखता हूँ गाड़ी की। ठीक है, टोटल फ्यूल टर्म आप देख सकते हैं कि ये आपकी माइनस में आनी चाहिए 4, 5, 7 तक। और टीपी सेंसर आप देख सकते हैं, ये भी अभी ठीक हालत में नहीं है, लेकिन अब ठीक हो चुका है। 0.78 वोल्टेज, 0.78 से 82 वोल्टेज के दरमियान होना चाहिए इसे। तो एक्सीलेटर किया हुआ था इसलिए वो वापसी नहीं आ रहा था। ठीक है, IS फ्लो आप देख सकते हैं कि ये 20-22 के दरमियान वेरी कर रही है।
ठीक है, तो ये बिल्कुल सही हालत में है। ठीक है, अब आपको मैं बताता हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका आइडल आरपीएम का मसला हल हुआ है या नहीं। आपने गाड़ी को स्टार्ट कर देना है, स्कैनर लगा लेना है, आईएस फ्लो ड्यूटी पर नज़र रखनी है। जैसे ही रेडिएटर फ़ैन आपका ऑन होता है और ऑन होने के बाद फ़ैन आपका बंद होता है, तो जो आईएस फ्लो ड्यूटी है ये कम से कम 18 पे आके रुक जानी चाहिए। अगर स्टेप बाय स्टेप ये नीचे की तरफ जा रही है, कम होती जा रही है, तो फिर समझें अभी तक आपका आइडल आरपीएम का मसला हल नहीं हुआ। और जो रीडिंग्स मैंने आपके साथ शेयर की हैं, यही रीडिंग मैं हर गाड़ी पर अप्लाई करता हूँ और मुझे 18 से 22 किलोमीटर विद एसी फ्यूल माइलेज का रिज़ल्ट मिलता है।